हाँ जी, फोर्थ क्लास। लेट्स वी स्टार्ट SST चैप्टर हाउसेस, देन एंड नाउ सेकंड पार्ट, हाउसेस इन मॉडर्न टाइम्स। घर आधुनिक समय दे विच, आधुनिक समा यानी कि अज दा समा, विकसित होया समा। हाउसिंग पैटर्न हैज़ चेंज्ड अ लॉट बोथ इन सिटीज एंड विलेजेस। हाउसिंग पैटर्न यानी कि घर की बनावट, घरों बनाने के तरीके शहरों ते पिंडों के दोनों विच ही बदल गए ने। लेट अस लर्न अबाउट हाउसिज इन सिटीज एंड विलेजेस। आओ असी शहरों ते पिंडों के घर बारे पढ़िए। हाउसिज इन सिटीज, शहरों के विच घर। देयर इज अ लैक ऑफ स्पेस इन सिटीज, शहरों के विच जगह की कमी, जगह घट हुंदी आ। अर्बन होम्स आर देयर फॉर डिजाइंड टू यूटिलाइज समॉल स्पेसिज। जगह घट होने करके शहरी घर जगह नू उपयोग किया जाता, घट जगह नू उपयोग करके डिजाइन करके घर बनाए जाते हैं शहरी घर। आलसो जॉइंट फैमिलीज हैव गिवन वे टू न्यूकलीयर फैमिलीज। असल दे विच जिहड़ियां जॉइंट फैमिलीज हुंदियां वा, ठीक है, सांझा परिवार हुंदा, उहनां दे विचों ही छोटे परिवार बनदे हैगे आ, न्यूकलीयर फैमिलीज, छोटा परिवार। हाउसिज इन सिटीज मेनली कैटर टू समॉल फैमिलीज विद नॉट मोर दैन 4 to 6 मैंबरस। ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਘਰ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਨਲੀ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਖ ਤੌਰ 'ਤੇ ਛੋਟੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਵਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 4 to 6 ਮੈਂਬਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਰਿਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਦਾ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਬੰਗਲਾਜ਼ ਹੈਵ ਗਿਵਨ ਵੇ ਟੂ ਰੋ ਹਾਊਸਿਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਕਸਿਤ ਹੋਏ ਸੁਤੰਤਰ ਬੰਗਲੇਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਵਿਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈਨ ਵਾਈਜ਼ ਬੰਗਲੇ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੰਗਲੇ ਮਕਾਨ ਹੀ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਗਲਾ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰੋ ਹਾਊਸਿਸ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਕਤਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਐਂਡ ਹਾਈ ਰਾਈਜ਼ ਅਪਾਰਟਮੈਂਟਸ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ 5 to 10 ਫਲੋਰਸ ਦੇ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਪਾਰਟਮੈਂਟ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਔਰ ਮਲਟੀ ਸਟੋਰੀਡ ਬਿਲਡਿੰਗਸ, ਜਾਂ ਮਲਟੀ ਸਟੋਰੀਡ ਬਿਲਡਿੰਗਸ ਉਹ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ 35 to 40 ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੰਜ਼ਿਲਾਂ ਵਾਲੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬਣੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਮਲਟੀ ਸਟੋਰੀਡ ਬਿਲਡਿੰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਮਾਡਰਨ ਹੋਮਸ ਹੈਵ ਬਿਕਮ ਮੋਰ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਟੂ। ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਘਰ ਆ, ਆਧੁਨਿਕ ਘਰ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਰਾਮਦਾਇਕ ਹੈਗੇ ਆ। ਦੇ ਹੈਵ ਅਟੈਚਡ ਬਾਥਰੂਮਸ ਵਿਦ ਫਲਸ਼ ਲੈਟਰਿੰਗਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਾਥਰੂਮ ਔਰ ਫਲਸ਼ ਲੈਟਰਿੰਗਸ ਅਟੈਚ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਦੈਟ ਆਰ ਮੋਰ ਹਾਈਜੈਨਿਕ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਫਾਈ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਐਂਡ ਈਜ਼ੀ ਟੂ ਕਲੀਨ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਆਸਾਨ ਹੁੰਦਾ। ਮਾਡਰਨ ਕਿਚਨਸ ਆਰ ਇਕਵਿਪਡ ਵਿਦ ਗੈਸ ਸਟੋਵਸ। ਮਾਡਰਨ ਕਿਚਨ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਕਿਚਨ ਆ, ਰਸੋਈ ਘਰ ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਸ ਸਟੋਵਸ, ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਓਵਨਸ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬਿਜਲੀ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਚੁੱਲ੍ਹਾ, ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਓਵਨਸ, ਐਂਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕੁੱਕਰਸ, ਅਤੇ ਕੁੱਕਰਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਣਾ ਜਲਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਦੈਟ ਸੇਵ ਟਾਈਮ, ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆ, ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਸੇਵ ਹੁੰਦਾ, ਬੱਚਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਪੀਪਲ ਯੂਜ਼ ਕੂਲਰਸ ਐਂਡ ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਰਸ ਟੂ ਕੀਪ ਦੇਅਰ ਹਾਊਸਿਸ ਕੂਲ। ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਠੰਡਾ ਕਰਨ ਲਈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਠੰਡਾ ਰੱਖਣ ਦੇ ਲਈ ਕਿਹਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਕੂਲਰਸ ਐਂਡ ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਰ। ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਰ ਨੂੰ ਸ਼ੋਰਟ ਫੋਰਮ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, AC। ਹਾਊਸਿਸ ਇਨ ਵਿਲੇਜਿਸ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਕਿਵੇਂ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ। ਪੀਪਲ ਇਨ ਵਿਲੇਜਿਸ ਬਿਲਡ ਬੋਥ ਕੱਚਾ ਐਂਡ ਪੱਕਾ ਹਾਊਸ। ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੱਚੇ ਅਤੇ ਪੱਕੇ ਘਰ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਦੀਜ ਹਾਊਸਿਸ ਆਰ ਵਨ ਔਰ ਮੋਰ ਸਟੋਰੀਡ ਵਿਦ ਅ ਟਾਇਲਡ ਔਰ ਥੈਚਡ ਰੂਫ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਆ, ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਮੰਜ਼ਿਲਾਂ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਟਾਈਲਾਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪੱਕੀ ਛੱਤ ਜਾਂ ਕੱਚੀ ਛੱਤ ਬਣੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ। ਐਵਰੀ ਹਾਊਸ ਹੈਜ਼ ਅ ਕੋਰਟ ਯਾਰਡ ਔਰ ਆਂਗਨ। ਹਰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵਿਹੜਾ ਜਾਂ ਆਂਗਨ ਹੁੰਦਾ ਵਾ।
कैटल एंड अदर एनिमल्स आर कैप्ट इन अ सैपरेट एरिया आउटसाइड द हाउस। कैटल पशु एंड अदर एनिमल्स अते दूसरे जानवर रखे जाते हैं घर के बाहर किसी होर वक्री जगह दे विच। कच्चा हाउसिज आर मेड ऑफ मड लीव्स बैंबू एंड ग्रास। जेडे कच्चे घर आ वह मड गारे दे लीव्स पत्ते बैंबू बांस अते ग्रास यानी कि घर के बने होंगे आ। दीज हाउसिज आर नॉट वेरी स्ट्रोंोंग केंद्र जोड़े ये घर आदा मजबूत नहीं होंगे। हाँ जी बेटा देखो इतने एक पिक्चर दिती हट बनाई आ अ थैचड हट इन अ विलेज यानी कि जी कच्चे तौर पर बांस की ठीक है स्ट्रॉ की कान्या की बनी हुई है। पक्का हाउसिज आर मेड ऑफ ब्रिक्स सीमेंट स्टील वुड एंड ग्लास। जोड़े पक्के घर होंगे वह बने होंगे ब्रिक्स के इटा के सीमेंट स्टील लकड़ी और ग्लास यानी कि वो कच भी लगाया जाता कच के शीशे लगाए जाते हैं। दीज हाउसिज आर वेरी स्ट्रोंोंग ये जोड़े घर होंगे ये काफ़ी मजबूत होंगे है। हाँ जी बेटा आप पढ़िया वा शहर घर किमें होंगे तो पिंड घर किमें होंगे हूँ आप पढ़ा स्लम्स बारे। स्लम्स होंगे बस्तियाँ। थाउजेंड्स ऑफ पीपल कम टू सिटीज़ इन सर्च ऑफ जॉब्स। हज़ार ही लोग शहर आते सर्च ऑफ जॉब्स यानी कि नौकरी की भाल में। दीज पीपल टेक अप जॉब्स एज कंस्ट्रक्शन वर्कर्स मकैनिक्स डोमैसटिक हेल्प्स एंड रिक्शा पुलर्स। ये जोड़े लोग है जॉब करने वास्ते कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होंगे ठीक है किसी भी बिल्डिंग बनाने वास्ते मजदूर होंगे काम करते वर्कर होंगे मकैनिक होंगे डोमैसटिक हेल्प्स घर काम कर हेल्प वास्ते मदद लिए रिक्शा पुलर होंगे। हाउसिज इन टाउनस एंड सिटीज़ आर एक्सपेंसिव। जोड़े घर टाउनस होंगे कस्बे एंड सिटीज़ और शहर जोड़े घर आ वो काफ़ी महंगे होंगे एक्सपेंसिव होंगे महंगे। दीज पीपल कैन नॉट एफोर्ड टू बाय और बिल्ड हाउसिज फॉर दैमसैल्वस। केंद्र जोड़े लोग आने आप एफोर्ड टू बाय कैन नॉट एफोर्ड टू बाय यानी कि खरीदन बाय हों खरीदना खरीदन के योग नहीं होंगे जर बना योग नहीं होंगे। दे बिल्ड शैल्टरस फॉर दैमसैल्वस विद वट एवर चीप मटीरियल लाइक प्लास्टिक। केंद्र अपने रहन वास्ते जो अपने आप घर बनाते हैं ओदी कादी वर्तों करते हैं चीप मटीरियल दी सस्ते मटीरियल दी चीप हुंदा सस्ता सस्ते मटीरियल दी जिवें प्लास्टिक होगी एंड टिन शीट्स अवेलेबल टू दैम जड़ियाँ उन्हों को टिन शीट्स होंदियाँ वा पतलियाँ पतलियाँ शीट्स होंदियाँ जड़ियाँ के उन्हों को अवेलेबल होंदियाँ ऑन एनी एम्प्टी स्पेस इन द सिटी। शहर दे विच जड़ी खाली जगह होंदी आ उत्थे बनाउंदे अपने रहन वास्ते जगह जड़ी आ। Sometimes they also use waste materials that we throw away. केंदे कई बार की आ ओ waste material waste हुंदा जेड़ा असी घरां तो बाहर सुट दिन्ने आ जेड़े साढ़े use वास्ते नहीं हैगा। Also use waste material वरतदे आ जेड़ा असी घरां तो बाहर सुटदे आ टू बिल्ड देयर हर्स अपनियां चौंपड़ियां बनाउण वास्ते। This gives rise to slums in सिटीज़। केंदे ये सारिया चीज़ा ही शहर जड़िया स्लम्स नू वधाउंदियां हैगियां बस्तियां इस तरह ही वधदियां हैगियां वा। वन सच एग्जाम्पल ऑफ स्लम इज़ धारावी इन मुंबई। केंदे एक मुंबई दे विच धारावी नाँ की बस्ती हैगी जिहड़ी कि उदाहरण दिती गई है उहदी। इट इज़ सैड टू बी वन ऑफ द लार्जेस्ट स्लम्स इन एशिया। केंदे इसनू एशिया की सब तो वड्डी बस्ती कहा जाता हैगा है। सिंस दीज एरियाज़ आर नॉट लीगल। केंदे ये जड़े एरियाज़ होंगे आ ठीक है जड़े खेत्र होंगे ये लीगल नहीं होंगे कानूनी तौर पर नहीं होंगे लीगल होंगे कानूनी। दैट इज़ नॉट बिल्ड विद द परमिशन फ्रॉम द गवर्नमेंट। केंदे इसका मतलब इतने आपां सरकार की परमिशन तो बगैर सरकार की परमिशन तो बगैर इतने कुछ नहीं बना सकते
दे हैव नो फैसिलिटीज़ फॉर इलैक्ट्रिसिटी, ड्रिंकिंग वाटर, टॉयलेट्स और सीवेज। केंदे इत्थे फैसिलिटीज़ मतलब सहूलत, इत्थे ना बिजली की सहूलत है, ना वाटर ड्रिंकिंग दी पीण वाले पानी दी, ना टॉयलेट्स वगैरह दी हैगी है। इत्थे इस तरीके की कोई भी सहूलत नहीं हैगी। हाउसिज आर बिल्ड टू क्लोज टू ईच अदर, घर जिहड़े बने हुए आ टू क्लोज, क्लोज हुंदा नेड़े, बहुत नेड़े, टू ईच अदर एक दूसरे के नेड़े। वाटर लॉगिंग एंड गारबेज हीप्स, जिहड़ा पानी खड़ा रहिंदा वा, अते गारबेज, गारबेज हुंदा कूड़ा, हीप्स ढेर, जिहड़े कूड़े दे ढेर आ, आर अ कॉमन साइट, कहिंदे इदां ही कॉमन साइट 'च लगे रहिंदे आ। रैट्स, मोस्किटोज एंड फ्लाइज, चूहे, मच्छर अते मक्खियां ब्रीड इन दीज प्लेसिज, ये जिहड़ियां बैठदियां हैगियां जिवें पानी खड़ा होया वा, ठीक है, उत्थे बैठदियां वा, गारबेज दे ढेर हैगे आ, उत्थे जाके जिहड़े रैट्स, मोस्किटो, फ्लाइज हुंदे आ उत्थे ये बैठदे आ। द डर्ट एंड फिल्थ गिवज राइज टू वेरियस डिसीज, डर्ट जिहड़े कहिंदे गंद आ, एंड फिल्थ, फिल्थ मतलब हुंदा गंदगी, कहिंदे ये जिहड़ी गंदगी आ बहुत सारिया बीमारियां पैदा करती हैगी, वेरियस हुंदा काफ़ी बीमारियां पैदा करती आ। कम्यूनिटी टैप्स, कम्यूनिटी टैप्स मतलब सांझियां टूटियां जिहड़ियां हैगियां, आर ऑफन द ओनली सोर्स ऑफ वाटर, कहिंदे सिर्फ यही एक पानी का स्रोत आ। एंड पीपल हैव टू वेट इन लोंग क्यूज, अते लोग जिहड़े पानी दी, पानी वास्ते बड़ी लंबी कतार च खड़े रहिंदे आ, ते पानी दी वेट वास्ते लंबी कतार बना के खड़े रहिंदे हैगे आ। सो स्टूडेंट्स, ये सी अपना सैकेंड पार्ट इस चैप्टर दा, बाकी अपना जो लैसन कंप्लीट करांगे आपां थर्ड पार्ट च करांगे। ओके।